हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत सिंह और आप देख रहे हैं टेक ए टू जेड। और हाल ही में मैंने आपको इन फैंस की अनबॉक्सिंग दी थी। ये सर्कल के फैंस हैं 120 मिलीमीटर के कैबिनेट फैन। और उसके बाद मैंने आपको एक और वीडियो दिया था जिसमें मैंने आपको दिखाया था कि इन्होंने मेरे पीसी के टेम्परेचर्स पे क्या असर डाला। अलग अलग कंपोनेंट्स के लिए मैंने दिखाया था क्या क्या असर पड़ा सीपीयू, मदरबोर्ड और जीपीयू के टेम्परेचर पे। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आपको मैं यहाँ पे दे दूंगा, आई बटन आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ आपको मिल जाएगा। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि इन्हें किस तरह से इंस्टॉल करना है आपको अपने पीसी में। तो आइए देखते हैं। ओके गाइस, तो आइए इस कैबिनेट को आप खोलते हैं। पहले इन थंब स्क्रूज को हटाना होगा ताकि इस साइड पैनल को खोल सकूं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक फैन यहाँ पे है, दो फैंस आगे लगे हुए हैं यहाँ पे। हालांकि ये आइडियल नहीं है, यहाँ पे ये केजेस नहीं होनी चाहिए। ये कुछ ना कुछ हवा को रोकती होंगी, आगे से आने वाली हवा जो ये फैंस दोनों अंदर की तरफ फेंकते हैं। इन्हें हटाने का कोई रास्ता नहीं है। हालांकि स्क्रूज लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी अगर मैं इन्हें यहाँ से हटा देता हूँ तो ये इनको कुछ हद तक सपोर्ट करती हैं। ऊपर वाली केजेस जो 5.25 इंच की केजेस हैं ड्राइव बेस, इसलिए मैंने नहीं हटाया। फिर भी अच्छी खासी हवा अंदर आती है। तो अब मुझे जो फैंस इंस्टॉल करने हैं वो यहाँ ऊपर करने हैं। यहाँ आप देख सकते हैं जगह बची हुई है, तो आइए इसे करते हैं। ओके, तो अभी मैं पहला फैन इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो पहली चीज, केस फैंस में थ्रेड्स नहीं होते, तो आपको जो यहाँ पे स्क्रूज वगैरह मिलेंगे, ये जो स्क्रूज हैं इनके लिए ये थ्रेड्स इसमें नहीं है लगाने के लिए। तो आपको एक तरह से फोर्स करना पड़ेगा ताकि ये थ्रेड्स बनते जाएंगे और स्क्रूज में घुसते जाएंगे। इसके अलावा कुछ और चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये आप यहाँ पे अगर इस साइड देखेंगे, आप ढूंढेंगे तो मिल जाएगा। चारों साइड में से एक साइड में ये रहता है निशान। तो यहाँ पे लिखा हुआ एयर फ्लो किस साइड में और रोटेशन किस साइड में, यानी कि रोटेशन मतलब फैन किस साइड में घूमते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एरो लगा हुआ है, यानी कि इधर ऐसे घूमते हैं। और ये एयर फ्लो का एरो देख सकते हैं ऊपर की तरफ लगा हुआ है। तो एयर फ्लो जो है इधर से खींच के उधर जाता है ऊपर की तरफ जहाँ ये लगा हुआ है। तो मुझे बाहर से अंदर यानी ऊपर से नीचे की तरफ लाना है एयर फ्लो, तो मैं इस तरह से लगाऊंगा। हालांकि ये निशान हर फैन पे ही लगा होता है, लेकिन इसमें एक और पहचान होती है। आप यहाँ पे देखेंगे इस साइड में ये रेल्स लगी हुई, इसमें वायर वगैरह गए हैं और इधर कुछ भी नहीं है। तो जिस साइड ये लगा होता है, ये रेल्स लगी होती हैं, उधर एयर जाती है और जिधर नहीं लगा होता है उस तरफ से खींचता है ये फैन एयर, कोई भी फैन हो। तो नॉर्मली ये ऐसा ही होता है, लेकिन आपको ये साइंस मिल जाएंगे हर फैन पे लगभग। यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्टर्स मोलेक्स के लिए भी दिया हुआ है, और मदरबोर्ड में आपके अगर कनेक्टर स्पेयर कनेक्टर हो बाकी तो उसमें खोज सकते हैं आप। तो आपको स्पीड वगैरह कंट्रोल करने की भी सुविधा मिल जाती है। ओके, तो अभी जब ये कंफर्म हो गया कि मुझे इस तरह से इंस्टॉल करना है क्योंकि एयर फ्लो इधर है, तो यानी कि स्क्रूज जो ऊपर से लगाए जाएंगे वो इन होल्स में जाएंगे, नीचे वाले नहीं। तो अब यहाँ पे ये रबर पैडिंग्स जो साथ में दी हुई हैं वाइब्रेशन कंट्रोल करने के लिए, ताकि इसके वाइब्रेशन से कैबिनेट में शोर ना हो, क्योंकि फैंस घूमते समय वाइब्रेट करेंगे ही। तो आप इसे इस तरह से निकाल के इन होल्स में अलाइन करके इस तरह से लगा दीजिए। देख सकते हैं ये बिल्कुल ये अलाइंड रहे ताकि स्क्रू इसमें आसानी से जा पाए एकदम सीधे, क्योंकि इसमें थ्रेड्स तो होते नहीं होल में, वो स्क्रू ही जाके थ्रेड्स बनाता है। और अगर टेढ़ा मेढ़ा गया तो थ्रेड्स भी टेढ़े मेढ़े ही बन जाएंगे, फिर आपका फैन जो है डिसबैलेंस रहेगा। इसी तरह से आप सारे ये रबर पैड्स लगा दीजिए। इसमें ग्लू लगा हुआ है और ये बड़ी आसानी से चिपक जाते हैं। ओके, आप अभी देख सकते हैं सभी होल्स में ये रबर मैंने सभी होल्स के ऊपर लगा दिया है। अब आपको इसे नीचे यहाँ लगा के अलाइन करना है होल्स को। और इसके अलावा एक बात और कि अगर आपने एक फैन जैसे मैंने इंस्टॉल कर लिया, आपको दो करना है, एक आपने इंस्टॉल किया तो उसके वायर को आप राउट कर दीजिए, पीछे लेके उसको जहाँ लगाना है वहाँ तक पहुँचा दीजिए, क्योंकि दूसरा फ़ैन लगाने के बाद जो फ़ैन उधर है उसके वायर को ले जाने में दिक्कत होगी, और अगर वो ले जाएंगे आप तो इसके नीचे से जाएगा, इसलिए आप पहले उसको वहाँ पे ले जाइए। और एक बात और ध्यान में रखिए कि चूँकि मुझे पावर सप्लाई में पीछे वायर लगाना है, पीछे वहीं मैं राउट करूँगा वायर्स को, तो मैं इस तरह से लगाऊंगा। और आपको जिस भी डायरेक्शन में इसे लगाना है उस डायरेक्शन के हिसाब से इसे लगाइएगा फैन को, ताकि ये वायर आसानी से पहुंच सके। तो मैं इस तरह लगाऊंगा ताकि मैं पीछे आराम से ले जा सकूं वायर को। अब आपको इस तरह से स्क्रू को रखना है, ध्यान रखिए बिल्कुल सीधा रखिए स्क्रू को,
वरना थ्रेड्स टेढ़े बन जाएंगे। और जिस होल में आप लगा रहे हैं उस होल के नीचे उंगली रख के या अंगूठा रख के उसे तेजी से दबाए रहिए ऊपर, ताकि वो बिल्कुल केस से सटा हुआ रहे। और एक चीज मैं और आपको कहूंगा कि इसे लगाने के लिए अगर इस तरह से रबर ग्रिप वाला आपके पास स्क्रू ड्राइवर हो तो ज़्यादा अच्छा हो, क्योंकि इसे काफ़ी जोर लगाना पड़ता है इसमें। और इसके बाद क्रिस क्रॉस पैटर्न लगाइए, ज़्यादा अच्छा होगा। पहले आपने इसको लगाया, अब इसको लगाइए, इससे फैन स्टेबल हो जाएगा। उसके बाद बाकी दोनों स्क्रूज लगाने में आपको आसानी होगी। अगर इस तरह से आपने 2 स्क्रूज को बिल्कुल टाइट कर दिया है तो इसी तरह आप छोड़ भी सकते हैं अगर आपके पास स्क्रूज नहीं है तो, क्योंकि ये बिल्कुल स्टेबल रहेगा। लेकिन अच्छा होगा आप बाकी दोनों स्क्रूज भी लगा दें, इससे वाइब्रेशन कम होगी। ओके, अब मैं इसे नीचे रखता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे, अगर मेरे पास पहले की फुटेज होगी तो मैं आपको वो भी इसमें इंसर्ट कर दूंगा अभी, और आपको दिखा दूंगा कि पहले ये किस तरह लगता था और अब किस तरह से लग रहा है। अब मैं ये ग्रिल लगा देता हूँ यहाँ पे। हालांकि इस ग्रिल में भी होल्स दिए हुए हैं, अगर मैं चाहता तो स्क्रूज के ऊपर से लगा सकता था, लेकिन अक्सर इस तरह से जो फिल्टर्स होते हैं वो काफ़ी डस्ट गैदर कर लेते हैं, काफ़ी पे धूल जम जाती है, तो इसको निकाल के झाड़ना आसान होगा। इसका आज़ाद रहना ही ठीक है। ओके, अब केबल्स को देख लेते हैं। ये देख सकते हैं आप, पहले वाले फैन का केबल है जो मैंने अभी लगाया। दरअसल पहले वाला मतलब जो पहले से इंस्टॉल था वो नहीं, जो अभी 2 फैन मैंने इंस्टॉल किया उसमें जो पहला वाला था उसका वो है, और अभी जो मैंने इंस्टॉल किया उसका केबल ये रहा। ये आप देख सकते हैं मोलेक्स और 3 पिन दोनों। ओके, तो मेरे पास एक स्पेयर मोलेक्स कनेक्टर है, लेकिन उसे मैंने वहाँ पे टक किया हुआ है अंदर, और उसे मैं छूंगा भी नहीं, निकालूंगा नहीं। और यहाँ पे इन मोलेक्स कनेक्टर्स में एक हेडर बचा हुआ है। ओके, ये बहुत आसानी से नहीं प्लग इन हो रहे हैं, क्योंकि ये पिन्स जो हैं ये मूव कर रहे हैं, तो अलाइन करने में दिक्कत हो रही है। लेकिन आप इसे धीरे धीरे मूव करके अलाइन कर भी सकते हैं, तो थोड़ी मेहनत हो रही है। ओके, तो फाइनली ये भी कनेक्ट हो गया। तो अभी इसे पहले बंद करने से पहले कनेक्ट करके देख लेते हैं कि ये चल भी रहा है या नहीं। ओके, आप ऊपर देख सकते हैं 4 LED लाइट्स, हर फैन, दोनों फैंस में 4 LED लाइट्स लगी हुई हैं। लेकिन चूंकि क्लियर फैंस हैं तो इसलिए बाउंस ऑफ नहीं कर रही हैं, इतनी ज़्यादा LED लाइट्स नहीं है इसमें हालांकि, लेकिन फिर भी काम कर रहे हैं दोनों फैंस। ओके दोस्तों, तो ये था इन फैंस का इंस्टॉलेशन वीडियो, और बहुत हार्ड तो नहीं है इसे इंस्टॉल करना, लेकिन फिर भी अगर किसी और को आप करते देखते हैं तो आपको हेल्प भी मिलती है। अगर आप इन फैंस को खरीदना चाहते हैं तो मैंने लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन दे दिए हैं, आप वहां जाके खरीद सकते हैं। लिंक से अगर आप खरीदेंगे तो आप कुछ मदद भी करेंगे इस चैनल की। ओके, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपको नहीं पसंद आया आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, और इसके शेयर भी कीजिएगा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, शायद किसी को मदद की जरूरत हो और उसे मदद मिल जाए। सबसे जरूरी चीज, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन मिल जाएगी आपको, आप वहां जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पे एक आइकॉन भी दे दूंगा, आप यहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यहाँ पे मेरे इंग्लिश चैनल का आइकॉन है, अगर आप मेरी वीडियोज इंग्लिश में देखना चाहते हैं यहाँ से आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे इंग्लिश चैनल को। और अगर आप सोच रहे हैं आगे क्या देखें तो इन वीडियोस में से कोई भी देख सकते हैं, आप अच्छे वीडियोस हैं या दोनों देख सकते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू।